हेलो हाय। आज का कहानी शुरू करने से पहले मिलाना चाहता हूँ मेरे एक दोस्त से, निकी पाल। उसके साथ दोस्ती 2 साल पहले ही शुरू हुआ और इतने जल्दी हम गहरे दोस्त में तब्दील हो गए कि पता ही नहीं चला। तो कुछ दिन पहले वो हम सब दोस्त से विदाई लेकर कोलकाता शिफ्ट होने चला। तो एक काम करते हैं, उसके विदाई के आखिरी पलों से आप लोगों को रूबरू कराते हैं। एक चिड़ैया घोंसले को छोड़ उड़ जाए और ये सोचे काश ऐसा हो कदम मुड़ जाए। तिनका कर बटोरा और बनाया घर, पर समय की बारिशों ने कर दिया बेघर, कर दिया बेघर। हाँ, वो तो चली गई, लेकिन उसकी यादों को हमने हमारे पास कैद करके हम अपने घर की ओर चल दिए। चलते चलते रास्ते पर एक खूबसूरत लोकेशन पर हमने थोड़ा सा वक्त बिताया और उस दिन का कहानी खत्म। तो भैया जी नमस्कार, कैसे हो आप? पिछले ब्लॉग पर आप लोगों ने मुझे इतना प्यार मोहब्बत सपोर्ट दिया कि क्या बताएं, मेरा दिल गार्डन गार्डन हो। सो आज का कहानी कुछ ये है कि मैं और मेरे बड़े भाई और बहन के साथ सिलचर के एक खूबसूरत वाटरफॉल में थोड़ा सा टाइम बिताने का कुछ प्रोग्राम हुआ है, लेकिन कहाँ कौन सा वाटरफॉल में हम लोग जाएंगे ये अभी तक डिसाइड नहीं हुआ है। तो थोड़ा समझते हैं। तो भैया जी हमने जादू का किताब निकाला और निकल पड़े सफ़र की ओर। लोग कहते हैं मंजिल का मज़ा सफ़र में है, और अगर चाहने वाले मिल जाए तो क्या कहना, सफ़र इतना खूबसूरत हो जाए कि क्या कहे। जन्ना को बितरे नहीं, जन्ना जन्ना दूर दूर तक कुदरत का खूबसूरती हमने कैमरा में कैद करने की कोशिश की, लेकिन जो मज़ा खुली आंखों में है वो कैमरे में कहा। एक्चुअली हमारे लोकेशन से कुछ मेरे घर से की थोड़ा 20-30 किलोमीटर दूर है, और वो मुजरम रोड होकर हम यहाँ पर आएंगे। उसका इस जगह का नाम है धोलाई वाटरफॉल। गूगल में सर्च कर लेना और ऐसा व्यू मिल जाएगा आप लोग को। अगर आप बोलोगे वाइब्स कैसा है, কোনো জিনিস ফেলাইছিলাম, তো এটা আমরা উঠাইলাই, আর এটা উঠাইলাই আমরা, আর এদিকে আসতে আমাদের কিছুটা জিনিস যেটা আমরা উঠাইলাই পকেটটা এই আমরা লয়ে যাবো। রাখ এটা ফেলা ফেলা ফেলা। এই জায়গাটা অনেকই সুন্দর, কিন্তু তোমরা যদি কোনো জিনিস যদি আনো, চিপস চকলেট পেপসি, তো নিজের উপর রেসপন্সিবিলিটি দিয়া ঘরে লইয়া যাইও, যেরকম কি আমরা আনছি। আর আমরা আর কি এটা সব রাখা আছে, তো এটা রাখা আছে, তারপর প্যাকেটের মধ্যে ঢুকাইয়া আমরা লইয়া যাবো এটারে। हाँ, अगर पसंद आया तो कमेंट कर लीजिएगा, और जाने से पहले प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाना, क्योंकि ये सब्सक्राइब बटन हमारे लिए कुछ अलग ही मायने रखता है।